भारतीय रेलवे वर्सेस ब्रिटेन रेलवे, इन दोनों में से कौन सा रेलवे बेस्ट है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नंबर 1, ब्रिटेन में दुनिया की सबसे पहली ट्रेन 1825 में चली थी। वही भारत में सबसे पहली ट्रेन 16 अप्रैल 1853 में चली थी। नंबर 2, भारतीय रेलवे में 13.5 लाख से ज्यादा लोग काम करते हैं। वही ब्रिटिश रेलवे में लगभग 1 लाख लोग काम करते हैं। नंबर 3 पे भारत की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस है, जिसकी मैक्सिमम स्पीड 180 किलोमीटर पर आवर है। वही ब्रिटेन की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन यूरोस्टार E320 है और मैक्सिमम स्पीड 320 किलोमीटर पर आवर है। दुनिया की सबसे लग्जरी ट्रेन महाराजा एक्सप्रेस भारत में है। ब्रिटेन की लग्जरी ट्रेन बेलमंट ब्रिटिश पुलमैन है।